देखो अभी बारिश पड़ रही है। मतलब ना सुबह से इतना गर्मी था कि क्या ही बोलूँ। अभी 2 घंटे से लगातार बारिश पड़ रही है, मस्त मौसम किया हुआ है। और फिर मेरे को भूख लग जाता तो मैं भैया को बोलता हूँ मीठा गोलगप्पे बनाने के लिए। और यहाँ पे देख सकते हो भैया अपने स्टाइल में मस्त मीठा गोलगप्पे बना देते हैं। और फिर मैं ऊपर से खट्टा पानी ले लेता हूँ। मेरे को खट्टा पानी के साथ मज़ा आ जाता है खाने में, तो यहाँ पे मैं खा लेता हूँ। एंड यहाँ पे देख सकते हो इतना धूप किया हुआ है कि क्या है बोलूँ। अभी 2 घंटे से पूरी बारिश पड़ रही थी और फिर अभी धूप हो गई। मतलब क्या है यार मौसम का। और फिर शाम हो जाता है, फिर मैं आ जाता हूँ मार्केट सब्जी लेने के लिए। भैया सब्जी ले रहे थे और मेरा भी मन कर रहा था कि मैं भी सब्जी ले लूँ। फिर क्या करूँगा मैं सब्जी का, क्योंकि मैं अकेले हूँ इसलिए मैं सब्जी नहीं लिया। हम लोग निकल जाते हैं घर के साइड, लेकिन रास्ते में रुक करके हम लोग आ जाते हैं नेहरू पार्क थोड़ा सा घूमने के लिए। और नेहरू पार्क में तो कोई नहीं है, पूरे खाली है नेहरू पार्क। और यहाँ पे देख सकते हो भैया जिम कर रहे थे, तो मेरा भी मन किया करने का, लेकिन मैं नहीं किया जिम। और मैं ये वाला जिम करने लगा क्योंकि मेरे पैर में दर्द था। तो ये वीडियो कैसा लगा आपको, अच्छा लगा तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब।